दोस्तों, आपका स्वागत है उपाय हिंदी चैनल में। आज हम आपको सर्दी खांसी जुकाम से राहत के लिए एक रामबाण नुस्खा बता रहे हैं, जो कि भारतीय आयुर्वेद में बहुत ही ज़्यादा फेमस है। क्योंकि आजकल लोग सर्दी खांसी जुकाम इवन देखा जाए तो हर सीज़न में या हर मौसम में ये वाली जो बीमारी है इससे छुटकारा नहीं मिल रहा है। चाहे अब गर्मी भी आ जाए तो भी लोगों को कंटिन्यू खांसी जुकाम सर्दी ये सब बनी ही रहती है। तो इन सब से निजात पाने के लिए भारतीय आयुर्वेद ने एक नई तकनीक इजाद की, लहसुन। इसमें ऐसे औषधीय गुण हैं जिनकी आप कल्पना भी नहीं कर सकती। शायद भारतीय ये ना माने, लेकिन आजकल अमेरिकन्स भी ये मानने लगे हैं कि लहसुन में एक ऐसी एंटी ऑक्सीडेंट तत्व पाए जाते हैं, ऐसे ऐसे हार्मोन्स होते हैं इसके अंदर कि आपको ये बहुत सी बीमारियों से लड़ने के लिए रोग प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न करता है। साथ ही जिंजर, ये अदरक है, ये नॉर्मली आप अपने घर में ऐसे इजीली मिल जाता है। और ये हनी या शहद। तो जो अदरक है, एक तो ये गर्म होता है। यदि आपको सेक्स की समस्या है या आपकी पत्नी को सेक्स में रुझान नहीं होता है, मन नहीं लगता, तो आप थोड़ा सा अदरक रोज खाइए। क्योंकि एक तो गर्म होता है, गर्मी में तो बहुत ही कम क्वांटिटी में खाना है। बाकी और सीजन में आप थोड़े ज़्यादा क्वांटिटी में ले सकते हैं, पर गर्मी में आपको कम मात्रा में खाना है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है। साथ ही ये आपके अंदर एक सेक्स के लिए एनर्जी पैदा करता है। तो आपको करना क्या है, आपको चार चार कली लहसुन की छील लेना है। साथ ही थोड़ा सा, ये मैंने बड़ी साइज़ रख दी, आपको इससे हाफ मतलब आधी साइज़ निकालना है। ये इन सबको किसी भी चीज़ में कूट लीजिए। कूटने के बाद थोड़ा इनका टेस्ट डिफरेंट हो जाएगा। इसके लिए हमें 2 चम्मच इसमें हनी या शहद मिलाना है। ये कोई भी हनी सील पैक्ड आप ले लीजिए, मार्केट में ईजिली मिल जाती है। बस आपको कहीं खुली शहद नहीं लेना है, क्योंकि उसमें मिलावट के थोड़े ज़्यादा चांसेस होते हैं। आप पतंजलि की शहद यूज़ कर सकते हैं, ये बहुत ही अच्छी प्योर है। तो इन सबको मिक्सर महीन पीसने के बाद उसमें आप 2 चम्मच या 3 चम्मच, जैसा आपको टेस्ट के अकॉर्डिंग, आप उसमें मिला दीजिए। और रात में आप सोने से पहले, याद रखें, सोने से पहले इसको 2 चम्मच रोज़ खाइए, रोज़ खाइए, रोज़ खाइए। मैं आपको 100% लिख के दे सकता हूँ कि कुछ दिन बाद आप देखेंगे कि आपकी सर्दी जुकाम खांसी और जो सेक्स संबंधी प्रॉब्लम्स हैं वो ईजिली बिल्कुल सरलता से दूर हो जाएंगी। और आप अपने अंदर खुद ही एक नया अनुभव, और स्पेशली ये ट्रिक्स या विधि उन लोगों के लिए जो खांसी जुकाम से ज़्यादा पीड़ित हैं। क्योंकि लोग आज के ज़माने में ज़्यादा धूम्रपान करते हैं, फिर फेफड़े में उनका ये धुआं जम जाता है, जिसकी वजह से प्रॉपरली सांस नहीं चल पाती है। तो आपको ये तकनीक करना है। इस तकनीक के यूज़ से कई लोगों के खर्राटे की प्रॉब्लम्स भी सही हो गई, क्योंकि जो आपकी श्वास नली में अवरोध उत्पन्न होता था, अदरक और लहसुन और शहद में वो एंटीऑक्सीडेंट तत्व मौजूद हैं जो कि प्रॉपरली आपकी बॉडी को, बोल सकते हैं, रोग प्रतिरोधक क्षमता को ठीक करते हैं और आपकी बॉडी की सारी प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। तो आप करें, 10 15 20 दिन 30 दिन करके देखें, और जो रिज़ल्ट है आप खुद बोलेंगे। तो बस मेरी आपसे लास्ट रिक्वेस्ट ये है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से ही मुझे मोटिवेशन होगा और मैं नई नई तकनीक ईजाद कर पाऊँगा। क्योंकि वीडियो बनाने के लिए थोड़ा कम टाइम मिलता है, लेकिन यदि मैंने इतना अच्छा कोर्स किया है तो मैं सोचता हूँ कि सब लोगों को ये नॉलेज डिस्ट्रीब्यूट हो, जिससे उनकी समस्याएं सरलता से और सस्ते में निपट जाएं। मैं नहीं चाहता कि लोग डॉक्टर के पास जाएं और वो महंगी महंगी दवाइयाँ लिखें। तो आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और आपकी समस्या को कमेंट बॉक्स में लिखें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि शेयर करेंगे तो ये प्रॉब्लम्स या समस्याएं का निजात और लोगों के पास पहुंच पाएगा, और लोग ज़्यादा से ज़्यादा, हमारे भारतीय भाई लोग, सही दिनचर्या और सही अपनी शक्ति का यूज़ कर पाएंगे। तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।